फांसी चढ़ा देंगे, फांसी चढ़ा मार देंगे, देंगे मुझे, काट दूंगा, फाड़ फांसी दूंगा, चढ़ा काट देंगे, देंगे अपने आप को, मर जाऊंगा घर में चारों तरफ मैं इसी घुस के नामुमकिन की तरह, मारूंगा। नापुंसकों की तरह मेरे सामने तुम्हें कोई हाथ लगा मैं देखता रहूं। अरे काट दूंगा इन लोगों को। अगर सातों एक बाप के हैं तो रख, नहीं तो कसम गंगा मैया की घर में घुस कर मारूंगा, सातों को साथ मारूंगा, एक साथ मारूंगा। अरबाज क्या कर रहा है तेरा? अरबाज गया पेट में, तू साला क्या बोला फांसी पे चढ़ाएगा, उससे अच्छा मेरा पेट का खाना बना। क्या बोला सातों के घर घुस के मारेगा, तेरा बस के बात नहीं, जा बाप को भेज।